हेलो मिस्टर आदित्य जी, आपके लिए मैंने बहुत ही प्यारा से एक शायरी लेकर आया हूँ। यह शायरी सिर्फ आपके लिए। तो चलिए फिर शायरी को बेदिल से स्टार्ट करते हैं कि सफ़र वहीं तक है जहाँ तक तुम हो मेरी जान, कि सफ़र वहीं तक है जहाँ तक तुम हो, नज़र वहीं तक है जहाँ तक तुम हो। वैसे तो हज़ारों फूल खिलते हैं गुलशन में मगर, वैसे तो हज़ारों फूल खिलते हैं गुलशन में मगर, खुशबू वहीं तक है जहाँ तक तुम हो मेरी जान, कि खुशबू वहीं तक है जहाँ तक तुम हो। आई लव यू मेरी जान, आई लव यू।